अब मैं बुलाने जा रही हूँ एक ऐसी शायरा को जो पेशे से टीचर हैं और दिल से शायर हैं, अब दोनों जो रास्ते हैं ना बहुत अलग अलग हैं, टीचर बढ़ने के लिए आपको लॉजिकल होना पड़ता है, खास और भी अगर आप मैथ और साइंस पढ़ा रहे हैं तो आपको बहुत लाजिकल होना पड़ता है, लेकिन जब आप शायरी करते हैं और अगर आप एक ओरत हैं वो शायरी कर रहे हैं, तो आपको दिमाग को एक कोने में बिठा कर दिल की उंगली पकड़ की चलना पड़ता है, और जब ऐसा आप करते हैं, फिर आपको यह ऐसास होता है, आप कहते हैं कि फलसफे मैंने जो पढ़ाए थे, काम मेरे ही वो नहीं आए, तो आपको समझ में आता है कि दुनिया जिसे कहते हैं, एक्चली वो अलग ही स्कूल है, एक अलग ही इधारा है, एक अलग ही मकतब है जहां जाके आपको जिसे कहते हैं कि इश्क की नहीं मिलती हैं, तो आपको लगातार उसी रवानी में रहना पड़ता है, मैं बात कर रही हूँ, हम सब की अजीज, बहुत ही प्यारी सी शक्सिय तो बहुत ही मोदबर शायरा आशु शर्मा जी की, उनकी उनके शेरों में जो लोगों से जुड़ने का सलीका है और जो रू है वो उनके शेरों को याद करवा देती है, आप अच्छे शेर की निशानी होती है, आप उसे सुने हो आपको याद हो जाए, तो आशु जी के ऐसे ही शेर है, एक शेर मुझे बहुत ही कमाल लगता है आशु जी का, वो शेर है कि बात कहनी थी एक छोटी सी, बात कहनी थी एक यह क्या खलिश है, यह क्या गहराई है, मैं बड़े ही इज़ित के साथ आवाज दे रही हूँ आशु शर्मा जी को. सबसे पहले तो मैं चितर नगरी समवाद मंच का, देव मनी पांडे सर का, नमीन जोशी सर का, प्रतिमाची का बहुत-बहुत शुक्रिया आदा करती हूँ. और जीदी अपनी बात पे आऊँगी क्योंकि वक्त की भी पाबंदी है, तो शुरुवात करती हूँ. जो इशारों में कही, जो इशारों में थी कही अक्सर, बात वो ही सुनी गई अक्सर. जो इशारों में थी कही अक्सर, बात वो ही सुनी गई अक्सर. और शेर देखिए, ख्वाहिशें बे जुबा नहीं होती, बस ये रहती हैं अन्सुनी अक्सर, ख्वाहिशें बे जुबा नहीं होती, पर ये रहती हैं अन्सुनी अक्सर, शेर देखिए, बाज इनसां को ये पत्थर का बना देती है सब को फन जीने का कुदरत ही सिखा देती है बाज इनसां को ये पत्थर का बना देती है सब को फन जीने का कुदरत ही सिखा देती है परवरिश गम की बस अमीरों को ही है हासिल भूख गम सारे गरीबों को भूला देती है परवरिश गम की अमीरों को ही बस है हासिल भूख गम सारे गरीबों को भूला देती है एक और शेर देखिए इसी पर तल्ख इतनी है हकीकत के ना पूछे कोई जहन से ख्वाब के ये नक्ष मिटा देती है तल्ख इतनी है हकीकत के ना पूछे कोई जहन से ख्वाब के ये नक्ष मिटा देती है शेर देखिए रोज बुनती हूँ तूट जाता है रोज बुनती हूँ तूट जाता है ख्वाब हाथों से छूट जाता है रोज बुनती हूँ तूट जाता है ख्वाब हाथों से छूट जाता है राबता गर रखा नहीं जाए राबता गर रखा नहीं जाए तो त्वलुक भी तूट जाता है हो महबबत का रंग कच्चा गर हो महबबत का रंग कच्चा गर पहली बारिश में छूट जाता है हो महबबत का रंग कच्चा गर पहली बारिश में छूट जाता है बेबसी उस चमन की मत पूछो बेबसी उस चमन की मत पूछो बागवा जिसको लूट जाता है और शेर देखिए ये खास कर जब मैं आई थी तो नमीन चतरवेदी सर ने बोला था कि ये शेर जूरूर बोलना उसमें पढ़ना आप तो ये शेर पढ़ रही है बोज रिष्टों का वो रही ढोती बोज रिष्टों का वो रही ढोती देखी औरत की बेबसी रोती बोज रिष्टों का वो रही ढोती देखी औरत की बेबसी रोती बंदिशें कैस से भी बत्तर हैं बंदिशें कैस से भी बत्तर हैं इनकी मियाद भी नहीं होती बंदिशें कैद से भी बत्तर हैं बंदिशें कैद से भी बत्तर हैं इनकी नियाद भी नहीं होती और एक और शे देखिए इसी पे बीज खाबों के भी अगर बिखते हैं बीज खाबों के भी अगर बिखते नींद फिर नींद बंजर कोई नहीं होती बीज खाबों के भी अगर बिखते नींद बंजर फिर कोई नहीं होती शेद देखिए ये खेल खेले अबादतें कहकर खेल खेले अबादतें कहकर नफरतें की महबतें कहकर खेल खेले खेल खेले अबादतें कहकर नफरतें की महबतें कहकर साजिशें खुल गई हैं तो देखो साजिशें खुल गई हैं तो देखो हस पड़े हैं शरारती कहकर साजिशें खुल गई हैं तो देखो हस पड़े हैं शरारती कहकर हूब रो रोकर एक हक गोने हूब रो रोकर एक हक गोने हक भी मांगे तो हाज ने कहकर यह एक शेर देखिए जब से उत्री है जब से सूरत तेरी बनी दिल में जब से सूरत तेरी बनी दिल में तब से उत्री है शाइरी दिल में बात बिगडी तो बस वही एक थी बात बिगडी तो बस वही एक थी बात जो अन कही रही दिल में शेव देखिए मेरी कश्टी सफर में तूटी है मेरी कश्टी सफर में तूटी है और किनारे पे आके डूटी है मेरी कश्टी सफर में तूटी है और किनारे पे आके डूबी है मैं खराबे में घिर के समझी हूँ मैं खराबे में घिर के समझी हूँ हर खराबे में कोई खूबी है जिनके दिल में नहीं कोई राधा जिनके दिल में नहीं कोई राधा उनकी मोहन से प्रीत जूठी है जिनके दिल में नहीं कोई राधा उनकी मोहन से प्रीत जूठी है शेर देखिए इश्क में इक तो हार जाना था और फिर जश्न भी मनाना था इश्क में इक तो हार जाना था और फिर जश्न भी मनाना था तैरना जानती थी मैं लेकिन तैरना जानती थी मैं लेकिन मेरी किस्मत में डूब जाना था टैरना जानती थी मैं लेकिन मेरी किस्मत में डूब जाना था वजह पतजड की बन गया आखिर वजह पतजड की बन गया आखिर जिसको बन के बहार आना था और अंद में दो तिन शेर और देखिए सच वो जो बदमजा नहीं होता सच वो जो बदमजा नहीं होता उसका कुछ जाइका नहीं होता सच वो जो बदमजा नहीं होता उसका कुछ जाइका नहीं होता कुर्बते फासले नहीं बनती कुर्बते फासले नहीं बनती जब तलक हादसा नहीं होता कुर्बते फासले नहीं बनती जब तलक हादसा नहीं होता और दो शेर आखिर में बोल लूँगी सिरफ हादिसा एक ही हुआ हर और हादिसा एक ही हुआ हर और सच ही मुझे को मरा दिखा हर और हादिसा एक ही हुआ हर और सच ही मुझे को मरा दिखा हर और नेकियां गुमशुदा रही मेरी नेकियां गुम शुदा रही मेरी शोर बदनामियों का था हर और इसी के साथ ही इजादत चाहूंगी और नवीन जोशी सरकाँ खास करके मैं जुरूर शुक्रिया अदा करूंगी कि मुझे जो भी शायरी में सिखाया है मैं इसके लिए हमेशे शुकर हुजार रहूंगी कि याने नवीन सर से ही सिखा है